Not me, but the gentleman over here, Mr. Anil Murarka, is the one who has provided the raincoats for this particular time and date. But I think definitely it is, I think COVID has taught us, hum sabko sikhaya hai ki, you know, that we all need to help out. Hum sabko madad karne ki zarurat hai. We are all here for the other person. I think our humanity is being, we're discovering our humanity again. And, जब हम मतलब हमारा घर साफ करते हैं तो सडनली सबको सबको पता चल गया कि कितना काम जाता है उसमें साफ करने के लिए. तो देन यू क्लीन द सिटी इज अ मच मच बिगर टास्क. एंड दीज पीपल हैव बीन गोइंग अहेड एंड डूइंग एग्जैक्टली दैट फॉर थ्रू आउट ऑल दिस टाइम. अ लॉट ऑफ अस इन दिस पैंडेमिक हैव स्टेड एट होम. हम सब घर बैठे देख रहे हैं कि हमारी सिटी, हमारा देश, यू नो, क्या कर रहा है. बट दीज पीपल हैव बीन आउट देयर वर्किंग डे इन एंड डे आउट. And hats off to them. Despite everything, they have gone, despite all this entire pandemic, they have gone out, they have cleaned the sewers, they have cleaned the streets. They have recently, wo cyclone bhi aaya tha, jahan pe kitne ped gir gaye the hamari city mein. And I'm part of Juhu, so I know for a fact that the next day itself, that dusre din hi actually, aapne itna, itne ped gire the us din, because I know, because I tried to go out and I couldn't. But the next day itself, the roads were clear. Yes, the trees were on the side, but the roads were clear and they were passable. So that in itself is very commendable to the BMC. And I really think that this is the time when people like them should be also given encouragement. Humko definitely unki taraf matlab ek shabashi deni padegi, kyunki jo kaam hum nahi kar sakte, hum ye kaam nahi kar sakte, aam aadmi nahi kar sakta hai. Wo ye log kar rahe hain. So definitely, I think raincoat is the least that we can do for them. But hats off to all of them. I really thank them. But in the job that you were giving them, you were distributing the input to them, we could see the smile on their face. How much smile it brings to you all also? Like it's like this giving celebrity coming and giving them to us. I think it's, what can I say? I'm very grateful that I'm a celebrity. I'm very grateful that I can bring a little bit of joy to them. एंड अगर उनकी हिम्मत थोड़ी सी बढ़ सकती है, क्योंकि मैं यहाँ पे हूँ और मैं उनके हाथ में एक रेनकोट दे रही हूँ, तो मुझे लगता है कि बहुत ये बहुत आम चीज़ है जो मैंने की है. लेकिन आई डेफिनेटली होप दैट इट हेल्प्स देम इन एनी विच वे. हु इंस्पायर यू अ लॉट? यू नो, अभी थोड़े वक्त पहले जैसे आपने काउते का जिक्र किया, युग और अजय सर दोनों आए थे, उन्होंने भी एक पेड़ लगाया. हु इंस्पायर यू अ लॉट? हु इंस्पायर्स मी अ लॉट? You know, it's not any one person in particular. Lekin agar aap dekho to, I think the people who inspire me the most is the common man. I have seen so much kindness. Itne log khade ho gaye hain is COVID time mein. Aur haan, I have to say ki ye pandemic ki wajah se, you know, kafi kuch bura bhi hua hai. Lekin is pandemic ne humko ek cheez sikhayi hai ki ek achhai hai jo hamare neighbors mein hai, जो हमारे रस्ते के लोगों में है. एवरीबडी हैज स्टूड अप. सब ने कुछ ना कुछ अपने हाथों से शुरू किया है. समबडी इज डिस्ट्रीब्यूटिंग फ्री फूड, समबडी इज डिस्ट्रीब्यूटिंग मास्क, समबडी इज डिस्ट्रीब्यूटिंग वेंटिलेटर्स. सब ने मतलब मिलजुल के डिसाइड किया है कि हम एक साथ लड़ने वाले हैं. एंड एंड दे आर नॉट फाइटिंग फॉर देमसेल्व्स, दे आर फाइटिंग फॉर समबडी एल्स हुम दे डोंट नो. सो आई थिंक इन अ सिटी लाइक बॉम्बे, जहाँ पे हम लोग रहते हैं, हम कभी ये सोचते नहीं कि हमारी गाड़ी में, साइड वाली गाड़ी में कौन है, या हमारी बिल्डिंग में अगर हम रहते हैं तो हम ऑफन ये जानते नहीं कि हमारे नेबर्स का नाम क्या है या जो भी है. सो आई थिंक कहीं ना कहीं इस पैंडेमिक ने एक अच्छी चीज़ ज़रूर की है हमने, कि हमको ये अपनी खुद की और दूसरों की ह्यूमैनिटी ज़रूर दिखा दिया है. एंड आई एम रियली ग्रेटफुल फॉर दैट. There for the civic cause and, you know, social cause, you've always been in the front line. You know, how do you feel when Kajal Ma'am is also here and he's come for the initiative? Well, bhai, main aksar ye bolta hai, aaj bhi wohi do line bol raha hu. Awam tak pahunchne ke liye Bollywood bahut zaruri hai. Aaj ek Anil Murarka awam ko kuch bolega to shayad awam ki baat samajh mein kabhi nahi aayegi. But when it's the Bollywood face is talking, it makes the entire difference. That's the impact what is matters about. विश्वास सर, मैं तो सबसे पहले वही आदर मैडम को धन्यवाद देना चाहूँगा. बीएमसी की तरफ से जो भी काम हुआ है वो काम को एक्नॉलेज, पहली बार मैंने देखा हूँ कि काफ़ी लोग सामने से आके, सेलिब्रिटीज है, वीआईपीज है और कॉमन सिटीजन्स भी है, जो सामने से हमको मैसेजेस करते हैं कि हम वहाँ पे अच्छे हुए थे, हमको ये मदद मिली, वो मदद मिली. मैं कहना चाहूँगा अजय सर ने भी सोशल कॉज के लिए
शिवाजी पार्क में एक बीएमसी के लिए पूरा कोविड सेंटर बनाया है। अक्षय सर ने केवीएस के लिए हमारे यहाँ पे डोनेशन दिया हुआ है। तो इन्होंने जो सेंसिटिविटी दिखाई है वो सेंसिटिविटी कोविड के माध्यम से हमारे पास इतना रिसोर्सेस मिल गए ताकि हमको काम करने में हमेशा मोटिवेशन मिल गया और फाइट करने के लिए जो भी रिसोर्सेज थे वो सब हमारे इंटरनल हमारे एज एन ऑर्गेनाइजेशन से थे ही। बट सामने से जब मिल के आए तो एक संघ प्रवृत्ति टीम वर्क जो होता है वो टीम हमको देखने को मिला कि सिटीजन्स भी हमारे साथ में। तो ये सबसे बड़ा गेन समझूंगा मैं। और ये छोटा सा सोशल कॉज के लिए मैडम ने भी समय निकाला, अनिल जी ने मेंशन किया, सानिया मैडम है एंड द होल शो के जो मेन नोडल अनुषा मैडम है मेगा फाउंडेशन की तरफ से, उनका मैं सबका धन्यवाद देना चाहूँगा। आप सब लोगों का आपका भी धन्यवाद देना चाहूँगा क्योंकि मैडम यहाँ आती है वो हर जगह पे जो मैसेज पहुँचेंगे तो आप हैं हमारे अंबेडकर। और हम चाहते हैं कि जो भी काम होता है वो डिमांड सप्लाई का गैप तो है ही, बट सर्विसेज जो मिलती है लोगों के लिए सिटीजन के लिए वो सर्विसेज हम आप मिलकर इसको इम्प्रूव करना करने की कोशिश करनी चाहिए। आप सब लोग आए हैं, हमेशा ऐसे जुड़े रहेंगे तो और भी कुछ ना कुछ काम करते रहेंगे ताकि सिटी सोसाइटी को हमेशा के लिए अपन उनको जो अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी है, एक सेंसिबिलिटी है या सेंस ऑफ ओनरशिप है वो सब हम इसमें देख सकते हैं। आम जनता के लिए क्या कहना चाहोगे आप? आई थिंक मेरा यही सेम मैसेज होगा। आई थिंक जो काम करने वाले होते हैं उनको समझ में आता है कि काम कितनी बड़ी चीज़ होती है। कोई काम छोटा नहीं होता, कोई काम बड़ा नहीं होता है, काम काम होता है। और आई थिंक ऐसे मतलब ऐसे टाइम पे पैंडेमिक में सचमुच पता चलता है कि किस चीज़ की कितनी ज़रूरत होती है। सो आई थिंक जैसे मैंने कहा देयर इज नो मैसेज रियली, आई जस्ट थिंक दैट वी शुड डेफिनेटली अपलॉड दीज पीपल हु आर डूइंग थिंग्स दैट वी कांट डू फॉर अस। थैंक यू। थैंक यू। मैं तो एक सिंगर हूँ तो दो लाइन सिंगिंग में करके आपको बताऊंगी मैं क्या चाहती हूँ, मेरी फीलिंग्स क्या है। जिंदगी हर कदम इतनी जिंदगी है, जीत जाएंगे हम, जीत जाएंगे मैम। हेलो हेलो हेलो।
सोशल डिस्टेंसिंग प्लीज जगह के लिए Thank you.
बिल्कुल ना चेयर लेके बैठ जाते हैं ना।
I'd rather stand.